Okay, students, are you able to see the screen? Yes, ma'am. So today we are going to start Yes, water ma'am. sources. We are not going to study forest and wildlife for now. We'll study this chapter later. Water resources, this chapter is basically should be addressed in the periodic test only and will not be evaluated in board examination. However, the maps of this chapter as given in the map list will be evaluated in board examination. Matlab ki yahan pe ye chapter jo hai wo periodic test ke andar to aayega, lekin board examination ke andar iska evaluation nahi diya jayega. Lekin iske andar jo maps hain wo basically board ke andar included honge, board examination ke andar aayenge. Theek hai, clear hai? Ye revised syllabus hai aapke jo CBSE ki taraf se aaya hai, uske andar ye cheez mentioned hai. Clear hai? Kisi ko koi dikkat? No, no, ma'am. Okay. So now, are you able to see the chapter Water Resources, Chapter 3rd of Geography? Screen pe dekh pa rahe hain aap log? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So let's start. यहाँ पर एक सबसे पहले तो एक conversation दी हुई है दो बच्चों की. I'm reading this and then I'll explain you. Hey Pinky, did you see those awesome TV reports on floods in Assam? My God, what a havoc they have created. It has destroyed and swept away everything in its path. Ab yahan par first person jo hai wo bol raha hai ki Pinky, kya tumne wo TV reports dekhi hain jo floods par hain, jo Assam ke andar aa raha hai, us pe kitna zyada havoc create ho gaya hai, afra tafri mach gayi hai. और सब कुछ बर्बाद हो गया है. ऐसा लग रहा है कि सब अपने रास्ते में जो भी चीज पड़ी वो बाढ़ अपने साथ में लेती हुई चली गई. ठीक है. Yes, Chintu, I did. Isn't it strange that water can give life and take life as well? What would we do without water? We need water to drink, cook our food, wash our clothes, and wash ourselves as well. My father was telling me that in his factory, they need a lot of water for a number of things. Did you know that they even need water for cooling the machines? In fact, the factory runs on the power supplied by the hydro power plant. Now I can understand why through the ages we humans have chosen to live near water courses along the rivers and other water sources like springs, lakes, ponds, and cases. ओके तो यहाँ पे बेसिकली बोला जा रहा है, दूसरा बच्चा जो है वो रिप्लाई दे रहा है पहले वाले बच्चे का जो क्वेश्चन था उसका, कि हाँ चिंटू, मैंने देखा जो टीवी रिपोर्ट्स थी फ्लड के ऊपर जो आसाम में आ रहा है, कितनी अजीब चीज है कि पानी हमें जीवन देता है और यही हमारा जीवन ले भी सकता है, और हम पानी के बिना क्या करेंगे? हमें पानी की जरूरत है पीने के लिए, खाना पकाने के लिए, खाना उगाने के लिए, कपड़े धोने के लिए, और खुद को साफ करने के लिए भी. मेरे पिताजी मुझे बता रहे थे कि उनको फैक्ट्री के अंदर काफी ज्यादा पानी की जरूरत पड़ती है कई सारी चीजों के लिए. क्या तुम्हें पता है कि पानी की जरूरत पड़ती है मशीन्स को ठंडा करने के लिए भी? फैक्ट्री जो है वो हाइड्रल पावर प्लांट की उस पर ही दौड़ती है. ठीक है. नाउ अब ये फिर उसको बता रही है आगे कि अब मुझे समझ में आया कि क्यों इतने समय से ह्यूमंस जो है वो पानी के जो वाटर बॉडीज है बेसिकली वहां पर उनके पास में रहना क्यों प्रेफर करते हैं, क्योंकि काफी सारी चीजों के लिए हम पानी पर डिपेंड हैं. इसलिए क्लियर है इस कॉन्वर्जेशन में? किसी को कोई दिक्कत? नो मैम. ओके ओके अब आगे बढ़ते हैं. You already know that the 3/4 of the earth's surface is covered with water, but only a small proportion of it accounts for fresh water that can be put to use. जैसा कि आप लोगों को बेसिक नॉलेज है कि हमारी जो अर्थ है वो बेसिकली उस पर 3/4 जो एरिया है अर्थ का वो पूरी तरह पानी से कवर्ड है, यानी कि 3/4 हिस्सा जो है हमारी अर्थ की सरफेस का वो पानी से कवर्ड है, और उनमें से बहुत छोटे अमाउंट में प्रपोर्शन ऐसा है जो फ्रेश वाटर है जो कि हम इस्तेमाल कर सकते हैं. दिस फ्रेश वाटर इज मेनली ऑब्टेन्ड फ्रॉम सरफेस रन ऑफ एंड ग्राउंड वाटर दैट इज कंटिन्यूअली बीइंग रिन्यूड एंड रिचार्ज थ्रू द हाइड्रोलॉजिकल साइकिल. अब ये जो फ्रेश वाटर है ये बेसिकली सरफेस पे जो पानी है उसकी वजह से और जो ग्राउंड वाटर है उसकी वजह से ही ये कंटिन्यूअसली चल रहा है, और ये बेसिकली रिन्यू हो रहा है या रिचार्ज हो रहा है, और ये इस
किस चीज का ऐसा है, एक हाइड्रोलॉजिकल जो साइकिल होती है उसका है कि पहले जैसे कि आपने बचपन में भी हाइड्रोलॉजिकल साइकिल जो है उसके बारे में पढ़ा होगा कि किस तरीके से बारिश होती है, किस तरीके से कंडेंसेशन होता है, एवोपरेशन होता है, ये सारे जो प्रोसीजर है जो अपन बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं वो सब इसके अंदर इंक्लूडेड होते हैं। तो ये क्या है, एक हिस्सा है इस हाइड्रोलॉजिकल साइकिल का, ठीक है, और उसी की वजह से ये फ्रेश वाटर जो है हम यूज कर पा रहे हैं। ऑल वाटर मूव्स विद इन द हाइड्रोलॉजिकल साइकिल इंश्योरिंग दैट वाटर इज रिन्यूएबल रिसोर्स। जितना भी पानी है जो मूव कर रहा है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के अंदर वो पक्का कर रहा है कि पानी जो है वो रिन्यूएबल रिसोर्स की तरह यूज हो सके, जो बार बार एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद में रिन्यू हो सके। फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर किसी को कोई दिक्कत आई है तो आप लोग अभी पूछ सकते हैं। No, okay. अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो 3/4 वाटर है जो पूरा कवर्ड है हमारा वर्ल्ड के अंदर, हमारी अर्थ पे कवर है, ये वाटर जो है उसका क्या क्या यूज क्या है, ठीक है, और ये रिन्यूएबल रिसोर्स जो है वाटर रिन्यूएबल रिसोर्स की कैटेगरी में कैसे आ रहा है, और ये बाकी कंट्रीज और रीजन्स जो हैं वो फिर पानी की उनकी इतनी स्कार्सिटी क्यों है, कमी क्यों है, अगर हमारी अर्थ पे इतना ही पानी है तो फिर कमी क्यों है, और क्यों ऐसा प्रिडिक्ट किया जाता है कि अराउंड 2025 जो है करीब 2 बिलियन लोग जो है वो एकदम वाटर स्कार्सिटी को फेस करेंगे, वहां पर बहुत ज्यादा पानी की कमी आ जाएगी, ऐसा प्रिडिक्ट क्यों किया जा रहा है। इस तरह के क्वेश्चन जो है उनके जवाब आपको मिलेंगे यहाँ पे। You might wonder that if 3/4 of the world is covered with water and water is a renewable resource, then how is it that countries and the regions around the globe suffer from water scarcity? अब वही चीज कि भाई अगर आपको पता है कि अब आप सोच रहे होंगे कि 3/4 हिस्सा जो है दुनिया का वो पानी है, वहां पर मतलब हमारी अर्थ के ऊपर एरिया जो है वो पानी से कवर्ड है, और फिर पानी जो है वो एक रिन्यूएबल रिसोर्स भी है, तो फिर पानी की कमी क्यों हो रही है कंट्रीज और रीजन्स में, क्यों वहां पे पानी की कमी से जूझ रहे हैं लोग बाग। Why is it predicted that by 2025 nearly 2 billion people will live in absolute water scarcity? और ऐसा क्यों प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि आने वाले 4-5 सालों के अंदर, यानी 2021 चल रहा है, 2025 तक करीब 2 बिलियन लोग जो है वो पानी की कमी के कारण बहुत ज्यादा सफर करेंगे, वाटर क्राइसिस आ जाएगा, ऐसा क्यों प्रिडिक्ट किया जा रहा है। इस पैराग्राफ के अंदर किसी को कोई दिक्कत? नो मैम। ओके। वाटर स्कैर्सिटी एंड द नीड फॉर वाटर कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट, अब पानी की कमी और क्यों जरूरी है पानी को कंजर्व करना और मैनेजमेंट को प्रॉपरली ऑर्गेनाइज करना। Given the abundance and the renewability of water, it is difficult to imagine that we may suffer from water scarcity. अब ये इतने abundant amount में है, काफी ज्यादा मात्रा में है, और ये renewable भी है, यानी कि renewable resource की category में है, तो ये imagine करना कि भाई हमें पानी की कमी झेलनी पड़ेगी अपने आप में थोड़ा सा difficult है। The moment we speak of water shortages, we immediately associate with its region, it with regions having low rainfall and those that are drought prone. अब जब भी हम बात करते हैं पानी की कमी की तो हम इमीडिएटली क्या इमेजिन करने लगते हैं, वो एरिया जहां पे बहुत कम बारिश होती है या बहुत ज्यादा सूखा पड़ता है। वी इंस्टेंटेनियसली विजुलाइज द डिजर्ट्स ऑफ राजस्थान एंड वेमेन बैलेंसिंग मेनी मटकास अर्थन पॉट्स यूज्ड फॉर कलेक्टिंग एंड स्टोरिंग वाटर एंड ट्रेवलिंग लॉन्ग डिस्टेंसेस टू गेट वाटर। जब हम बात करते हैं पानी की कमी की तो हमारे सामने जो एकदम पिक्चर आती है हमारी इमेजिनेशन के अंदर वो बेसिकली राजस्थान की आती है, ठीक है, यहाँ के जो डेजर्ट है यानी कि यहाँ के जो रेगिस्तान है जहाँ पर औरतें आपको कई बार दिख जाएंगी कई सारे मटके एक के ऊपर एक कैरी करके लेके जाते हुए, काफी दूर रास्ते से वो पानी भर के लेके आती हैं, स्टोर करती हैं और ट्रैवल करती हैं, पानी को लाने के लिए बहुत ज्यादा ट्रैवल करना पड़ता है, वो एक इमेज जो है वो बहुत ही कॉमन है जो आपके सामने आ जाती है जैसे ही पानी की कमी की बात होती है। थ्रू द अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर रिसोर्सेज वेरीज ओवर स्पेस एंड टाइम मेनली ड्यू टू द वेरिएशंस इन सीजनल एंड एनुअल प्रेसिपिटेशन।
अब ये सच भी है क्योंकि पानी जो है जिसकी जो अवेलेबिलिटी है जो वाटर रिसोर्सेज है वो बेसिकली क्या अलग अलग जगह पे वेरी करते हैं डिफर करते हैं अलग स्पेस अलग टाइम मतलब अलग जगह अलग टाइम पर वो वेरी करते हैं और कई सारे सीजन के कारण भी ये पानी की कमी होना या पानी बहुत ज्यादा हो जाना या बिल्कुल सही अमाउंट में होना वो डिपेंड करता है सीजनल और एनुअल प्रेसिपिटेशन पे कि बारिश कितनी ज्यादा हो रही है और कितना ज्यादा एवोपोरेशन हो रहा है किसी पर्टिकुलर एरिया पे टेम्परेचर क्या है बहुत सारी चीजों पर डिपेंड करता है बट बेसिकली यहाँ पे सीजनल और एनुअल प्रेसिपिटेशन को मेन बोला गया है बट वाटर स्कार्सिटी इन मोस्ट केसेस इज कॉज्ड बाय द ओवर एक्सप्लॉयटेशन एक्सेसिव यूज एंड अनइक्वल एक्सेस टू वाटर अमंग डिफरेंट सोशल ग्रुप्स अब ये जो पानी की कमी है बेसिकली वो किस पर डिपेंड कर रही है यहाँ पर एनुअल प्रेसिपिटेशन और सीजनल वेरिएशन जो है उसके अलावा यहाँ पर ओवर एक्सप्लॉयटेशन यानी कि आप जरूरत से ज्यादा पानी का इस्तेमाल करो ठीक है और बर्बाद करो उसको या अनइक्वल एक्सेस मिला हुआ हो कुछ जो सोशल ग्रुप्स हैं कहीं एक पर्टिकुलर ग्रुप को ज्यादा पानी दिया जा रहा हो कहीं पे जो है कम पानी मिल रहा हो जितनी जरूरत है उतना भी उनके लिए सफिशियंट अमाउंट में नहीं मिल रहा हो तो उस कारण जो है ये बैलेंस बिगड़ता है। इस पैराग्राफ के अंदर किसी को कोई दिक्कत तो आप लोग अभी पूछ सकते हैं। ओके No, ma'am. Okay, where is then water scarcity likely to occur? As you have read in the hydrological cycle, fresh water can be obtained directly from the precipitation, surface runoff and groundwater. तो फिर ये पानी की कमी जो है ये कहाँ पे आती है ठीक है जैसे कि आपने हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के अंदर पढ़ा है कि फ्रेश वाटर जो है वो डायरेक्टली हमें प्रेसिपिटेशन के द्वारा मिल सकता है या सरफेस रन ऑफ जो है या ग्राउंड वाटर जो है वहां से हम ये कलेक्ट कर सकते हैं। इज इट पॉसिबल दैट एन एरिया और रीजन मे हैव एम्पल वाटर रिसोर्सेज बट इज स्टिल फेसिंग वाटर स्कार्सिटी। अब क्या ये पॉसिबल है कि पर्टिकुलर किसी एरिया या रीजन के अंदर खूब अच्छे अमाउंट में वाटर रिसोर्सेज हैं लेकिन फिर भी वहां पर पानी की कमी हो या वहां पे लोग बाग जो है उस चीज को झेल रहे हो। मेनी ऑफ आर सिटीज आर सच एग्जांपल्स हमारे कई सारे शहर जो है इसका बहुत अच्छा एग्जांपल है। दस वाटर स्कार्सिटी मे बी एन आउटकम ऑफ लार्ज एंड ग्रोइंग पॉपुलेशन एंड कॉन्सिक्वेंट ग्रेटर डिमांड्स फॉर वाटर एंड अनइक्वल एक्सेस टू इट। इसीलिए बोला जा रहा है कि जो पानी की कमी हो रही है वो क्यों हो रही है तो पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ रही है ठीक है पानी एक लिमिटेड फ्रेश वाटर जो है वो एक लिमिटेड अमाउंट में है एक लिमिटेड पीरियड के अंदर वो रिन्यू हो रहा है लेकिन पॉपुलेशन जो है वो कंटिन्यूसली बढ़ रही है और डिमांड जो है ऑब्वियसली बात है जब वो अपनी पॉपुलेशन बढ़ रही है तो ऑब्वियसली बात है कि डिमांड भी पानी की बढ़ेगी और फिर यहाँ पे जो हमने ऊपर पढ़ा था कि लोगों के पास में अनइक्वल एक्सेस टू है कि अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूशन है पानी के रिसोर्सेज का। A large population requires more water not only for domestic use but also to produce more food. अब ज्यादा population हो रही है तो उनको सिर्फ पानी जो है domestic use के लिए नहीं घर गृहस्थी के जो चीजें होती हैं उन्हीं के लिए नहीं बल्कि खाना ज्यादा produce करने के लिए भी पानी की ज्यादा जरूरत पड़ती है। Hence to facilitate higher food grain production, water resources are being over exploited to expand irrigated areas for dry season agriculture. और इसीलिए ही क्योंकि यहाँ पे फूड ग्रेन प्रोडक्शन भी जो है उसकी डिमांड ज्यादा है तो पानी के जितने भी रिसोर्सेज हैं उनको ज्यादा यूज किया जा रहा है ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है उनका। क्यों हो रहा है क्योंकि ये ज्यादा जो इरिगेशन वाली चीज है इरिगेटेड एरियाज जो है वो ज्यादा एक्सपेंड हो रहे हैं तो उनको कोप अप करने के लिए कर्ब करने के लिए जो ड्राई सीजन एग्रीकल्चर है उसको कोप अप करने के लिए वहां पे पानी का इस्तेमाल ज्यादा हो रहा है। Irrigated agriculture is the largest consumer of water. अब जो irrigation होता है agriculture के अंदर, sorry, जो irrigation processes के लिए, basically वो सबसे बड़ा consumer होता है पानी का, क्योंकि वहाँ खाना पकाने के लिए बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ती है। Now it is needed to revolutionize the agriculture through developing drought-resistant crops and dry farming techniques. अब इस चीज़ से cope करने के लिए यहाँ पर टेक्नोलॉजी का एक अच्छा इस्तेमाल हुआ है जहाँ पे उन्होंने इस तरह की टेक्निक्स को डेवलप किया है कि वो ऐसी क्रॉप्स उगाएं जो कम पानी के अंदर भी अच्छे से फ्लारिश कर सकें और जो दूसरी ड्राई फार्मिंग टेक्निक्स हैं उनको भी उन्होंने इस चीज के अंदर इंक्लूड किया है। यू मे हैव सीन इन मेनी टेलीविजन एडवर्टीजमेंट्स दैट मोस्ट फार्मर्स हैव देयर Own wells and tube wells in their farms for irrigation to increase their produce. आपने देखा होगा कई सारे
जो टीवी के अंदर एडवर्टीजमेंट आते हैं उसके अंदर ये देखा होगा कि कई सारे फार्मर्स खुद के वेल्स होते हैं, ट्यूब वेल्स होते हैं अपने फार्म्स में, जिससे वो अपने जो ये इरिगेशन वाली चीज है, सिंचाई जो है उसके लिए पानी वो खुद से यूज कर सकते हैं. बट हैव यू एवर वंडर व्हाट दिस कुड रिजल्ट इन, क्या आपने खुद ने कभी सोचा है कि ये जो खुद के फार्म्स यूज कर रहे हैं, सॉरी फार्म्स के अंदर ये खुद के ट्यूब वेल्स और वेल्स यूज कर रहे हैं, इसका क्या रिजल्ट हो सकता है? That it may lead to falling ground water levels, adversely affecting water availability and food security of the people. अब इसका जो सबसे खतरनाक इम्पैक्ट हो सकता है वो ये है कि आप खुद के वेल्स और ट्यूब वेल्स का इस्तेमाल करेंगे, अपने अपने हिसाब से पानी का इस्तेमाल करेंगे, हर कोई व्यक्ति जो है वो अपने हिसाब से अपने खेत के अंदर इस्तेमाल करेगा पानी को, जितनी मर्जी चाहे वो यूज करे, कोई उस पर रोक टोक लगाने वाला नहीं है. तो उसका रिजल्ट क्या होगा? उसका रिजल्ट ये होगा कि जो ग्राउंड वाटर है, क्योंकि वेल्स और ट्यूब वेल्स में से बेसिकली ग्राउंड वाटर पानी का ही इस्तेमाल किया जा रहा है, ग्राउंड में से निकाल रहे हैं, तो उससे वो बहुत खतरनाक तरीके से वो लेवल डिक्रीज हो सकता है और पानी की कमी बहुत ज्यादा हो सकती है. ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ा रीजन है इसका. समझ में आया इस पैराग्राफ के अंदर? कोई दिक्कत तो आप लोग पूछ सकते हैं. Revolutionize यानी कि एक जैसे कि क्रांतिकारी तरीके से आपने बहुत अच्छी अचीवमेंट करी हो, अच्छा डेवलपमेंट किया हो, एक बहुत ही इनोवेटिव फील्ड के तौर पे उसका डेवलपमेंट किया गया है, जिससे बहुत ज्यादा जो प्रॉब्लम्स हम फेस कर रहे थे वो ठीक हुई हैं और हम इस चीज के ऊपर काफी समय से काम कर रहे थे, उसके लिए बोला जा रहा है यहाँ पे ये रेवोल्यूशनाइज. ओके मैम, और किसी को कोई दिक्कत है इस पैराग्राफ में तो आप लोग पूछ सकते हैं. स्टूडेंट्स प्लीज रिप्लाई. नो मैम. ओके, सो देयर इज अ लिटिल होमवर्क फॉर यू ऑल. यहाँ पे आपके पेज नंबर 24 के ऊपर वाटर स्कार्सिटी की कुछ फोटोग्राफ्स दी गई हैं, साथ ही साथ थोड़ा सा डिस्क्राइब करते हुए कुछ हिंदी में और कुछ इंग्लिश में लिखा हुआ है. यहाँ आपको बेसिकली ये चीज पढ़नी है. ठीक है, ये आपका एक छोटा सा होमवर्क है. क्लियर है? यस मैम. ओके, लेट्स मूव ऑन. अब इंडिपेंडेंट इंडिया, पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया, यानी कि जब इंडिया आजाद हो गया था तो यहाँ पे बहुत ज्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन किया गया था और अर्बनाइजेशन यानी कि शहरीकरण भी बहुत अच्छे से हुआ था और काफी ज्यादा अच्छे मौके दिए गए थे सबको. ठीक है, लेकिन आज के जो इंडस्ट्रियल हाउसेज हैं, जो कॉमन जगह है जहाँ पे सारी MNCs वगैरह सब सेटअप हैं, यहाँ पर भी कई सारी चीजों को देखना पड़ रहा है. वाटर्स, फ्रेश वाटर रिसोर्सेज जो है उन पर क्या असर पड़ रहा है इन सारी MNCs का, वो देखने को मिलेगा आपको. बेसिकली वो जितनी भी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, डेवलपमेंट हुआ, नई नई इंडस्ट्री सेटअप हुई, उनका क्या असर है फ्रेश वाटर रिसोर्सेज पे, वो एक तरीके का अजीब तरीके का वियर्ड तरीके का प्रेशर बना रहे हैं फ्रेश वाटर रिसोर्सेज पे. कैसे? ये एक तो बहुत ज्यादा यूज करते हैं फ्रेश वाटर का. ठीक है, बहुत ज्यादा यूजर्स होते हैं इंडस्ट्रीज के अंदर, बहुत ज्यादा यूज किया जाता है, कई सारी चीजें जो है वो इन्हीं पे बेस्ड होती है. हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर बेसिकली जो है वो एक बहुत बड़ी एनर्जी है जिसका इस्तेमाल करते हैं ये लोग. अब इससे पानी की कमी हो रही है, पानी पल्यूट भी हो रहा है, पानी के ऊपर प्रेशर भी बहुत ज्यादा हो रहा है. तो ये भी कुछ कारण है, कुछ रीजंस है जिसकी वजह से पानी की कमी हो रही है, दैट रिजल्ट्स इन दैट स्कार्सिटी ऑफ वाटर. सो लेट्स रीड दिस पैराग्राफ, यू विल एबल टू अंडरस्टैंड इट मोर क्लियरली. Post independent India witnessed intensive industrialization and urbanization creating vast opportunities for us. जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ तो उसके बाद में यहाँ पे इंटेंसिव अमाउंट में, काफी अच्छे अमाउंट में इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, अर्बनाइजेशन हुआ, जिससे हमें काफी अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिली. टुडे लार्ज इंडस्ट्रियल हाउसेज आर एज कॉमन प्लेस एज द इंडस्ट्रियल यूनिट्स ऑफ मेनी MNCs मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस. आज के समय में काफी सारे इंडस्ट्रियल हाउसेज जो है वो बेसिकली क्या है, कॉमन जगह है इस तरह की जो इंडस्ट्रीज हैं, इंडस्ट्रियल यूनिट्स हैं उनके लिए. ठीक है, MNCs जो है काफी सेटअप हैं.
The ever-increasing number of industries has made matters worse by exerting pressure on existing freshwater resources. अब जितनी ज्यादा ये industries बढ़ रही हैं, उतना ही ये जो दिक्कत है वो बहुत ज्यादा खराब होती जा रही है और फ्रेश वाटर रिसोर्सेज पर बहुत ज्यादा प्रेशर हो रहा है. इंडस्ट्रीज अपार्ट फ्रॉम बींग हैवी यूजर्स ऑफ वाटर ऑल्सो रिक्वायर पावर टू रन देम. अब जो ये इंडस्ट्रीज जो है वो बेसिकली काफी पानी का इस्तेमाल करती हैं. इसके अलावा ये इन पानी की जरूरत इनको उसकी एनर्जी यानी कि उसको चलाने के लिए भी ये इस्तेमाल करते हैं. मच ऑफ दिस एनर्जी कम्स फ्रॉम हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर और अधिकतर ये जो एनर्जी है वो आती है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर से. टुडे इन इंडिया हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर कॉन्ट्रीब्यूट्स अप्रोक्सीमेटली 22% ऑफ द टोटल इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस. आज के जमाने में इंडिया के अंदर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जो है वो अप्रोक्सीमेटली 22% जो है वो इलेक्ट्रिसिटी यहीं से ली जा रही है. वो यूज जो कर रहे हैं एनर्जी वो बेसिकली पानी से ही जो बनाई जा रही है उसका इस्तेमाल कर रहे हैं. मोर ओवर मल्टीप्लाइंग अर्बन सेंटर्स विद लार्ज एंड डेंस पॉपुलेशंस एंड अर्बन लाइफस्टाइल्स हैव नॉट ओनली एडेड टू वाटर एंड एनर्जी रिक्वायरमेंट्स दैट हैव फर्दर एग्रीवेटेड द प्रॉब्लम. अब इसके अलावा जो जरूरत से ज्यादा हमारे यहाँ पे अर्बन सेंटर्स खुल गए हैं यानी हमारे अर्बनाइजेशन इस लेवल पे हुआ है वहाँ पे पॉपुलेशन और फिर उसके साथ में पॉपुलेशन भी बहुत इंक्रीज हो रही है. सब अर्बन लाइफस्टाइल को अपना रहे हैं तो उससे हमारे साथ में वाटर क्राइसिस जो है वो तो बढ़ ही रहा है साथ साथ एनर्जी रिक्वायरमेंट जो है उसकी डिमांड भी बढ़ रही है. उसकी वजह से ये प्रॉब्लम जो है वो और ज्यादा एग्रीवेटेड यानी कि बहुत ज्यादा बढ़ गई है. If you look into the housing societies or colonies in the cities, you would find that most of these have their own groundwater pumping devices to meet their water needs. अगर आप देखेंगे अच्छे से ये housing societies और colonies जो होती है बड़े बड़े शहरों के अंदर तो आप पाएंगे कि इनके खुद के ग्राउंड वाटर पंपिंग डिवाइसेज होती है यानी इनकी खुद की कॉलोनीज और इनकी खुद की जो societies है basically उनके यहाँ पे ग्राउंड वाटर किस तरीके से निकालना है उसके डिवाइसेज पहले से इंस्टॉल्ड होते हैं और उससे ही अपनी पानी की जितनी भी जरूरत है उनको यूज करते हैं. नॉट सरप्राइजिंगली वी फाइंड दैट फ्रेजाइल वाटर रिसोर्सेज आर बीइंग ओवर एक्सप्लॉइटेड एंड हैव कॉज्ड देयर डिप्लीशन इन सेवरल ऑफ दी सिटीज. और इसी का रिजल्ट रहा है कि ये जितने भी वाटर रिसोर्सेज थे जो पहले से ही एक लिमिटेड अमाउंट में थे उनका लेवल एकदम नीचे हुआ है. डिप्लीशन आया है काफी ज्यादा इन जितने भी बड़े बड़े शहरों के अंदर इस तरह की चीजें फॉलो अप हो रही है वहां पर. इस पैराग्राफ में किसी को कोई दिक्कत आई है तो आप लोग पूछ सकते हैं. मैम वाटर फ्रेजाइल वेट अ मिनट That's it for today. Aaj hum itna hi karenge. We'll continue this chapter in tomorrow's class. Have a nice day ahead. God bless you all.